सबसे ज्यादा माइलेज नहीं तो ट्रक वापस का वादा। बेहतरीन फ्यूल एफिशिएंसी देती कोई नजरअंदाज न कर सके ब्लेजो एक्स रेंज। और उसी रेंज में अब पेश है एक नया बाहुबली। नाम है ब्लेजो एक्स 48 BS6 5 एक्सल ट्रक, जो दे 16 चक्का ट्रक्स के सारे बेनिफिट्स, वो भी ब्लेजो एक्स के फायदों के साथ। ब्लेजो एक्स 48 बाहुबली इसलिए है क्योंकि इसमें है स्मार्ट लिफ्ट लॉजिक वाला ड्यूअल टायर लिफ्ट एक्सल, जो कोई भी मुश्किल रास्तों पर आपको परेशान नहीं होने देता। लिफ्ट एक्सल लिफ्ट लॉजिक की मदद से गाड़ी का लिफ्ट, लोड, रोड, स्पीड और टर्न के हिसाब से गाड़ी को सिग्नल्स भेजता है, जिससे कि लिफ्ट एक्सल ऊपर या नीचे हो सके। और क्योंकि लिफ्ट एक्सल ऊपर होता है तो माइलेज भी मिलता है और टायर्स भी कम घिसते हैं, मेंटेनेंस कम और ऑपरेशनल कॉस्ट सबसे कम। इसमें 5 एक्सल होने की वजह से लाइफ साइकिल कॉस्ट तो कम हुई है, साथ ही पेलोड में कोई कमी नहीं आई है। इसके साथ हिल स्टार्ट असिस्ट, हेवी ड्यूटी मेरिटोर रियल एक्सल, 498 mm का क्राउन व्हील डायामीटर और RAR बनता है गाड़ी को चलाने में आसान और ड्राइवर को देता है गाड़ी पे बेहतर पकड़। नाम में ही ब्लेजो एक्स है, मतलब इंजन जबरदस्त, गियर बॉक्स बेहतरीन, टायर्स और ब्रेक्स भरोसेमंद। iMAXX से मिलता सबसे एडवांस टेलीमैटिक्स, जिसकी मदद से आपका बिजनेस रहे आपके कंट्रोल में। मन की शांति देती, कहीं और न मिलने वाली माइलेज एंड सर्विस गारंटीज, ये गाड़ी बिजनेस जानती है। चुनिए ब्लेजो एक्स 48 BS6, क्योंकि बिजनेस के बाहुबली साथ बढ़ने के लिए बाहुबली ही चुनते हैं।